ये देखें दोस्तों, ये क्लच कवर मैंने खोला हुआ है और ये वेट की राड है। यहाँ पे क्लच बक्सा फिट होता है। तो इसमें देखें ये देखें आवाज़ आ रही है। इसमें चाल है, इस तरह की हॉरिजॉन्टल चाल है। और ये चाल जिस वक्त हम क्लच दबाते हैं ना, गाड़ी स्टार्ट होती क्लच दबाते हैं, तो ये अजब सी आवाज़ें आती हैं, जो अक्सर मैकेनिक हज़रात कहते हैं कि जी ये वेट की आवाज़ है, और मतलब कंफ्यूज कर देते हैं। बस अल्लाह ताला आसानी फरमाए। तो इसकी मैं एक आसान सी टेक्निक आपको बताऊं कि अगर ये इसमें चाल है, और एक सहूलत ये, अगर आप क्लच का काम करवा रहे हैं तो आप इस साइड से ये देखें कि ये हमारे पास जो रिंग पिस्टन होते हैं उसका ये एक रिंग है, ये देखें, ये हेल्पर रिंग कहलाता है। सबसे पतला होता है ये, हेल्पर रिंग कहलाता है ये। हेल्पर रिंग। और अगर हम उस तरफ से मैग्नेट कवर खोलते हैं और खुलवाते हैं और मैग्नेट खुलवाते हैं टाइमिंग चेन वगैरह के लिए, तो ये काम उधर से भी हो सकता है। तो इसके लिए हम इसका एक ये जो हेल्पिंग रिंग है, इसका हम छोटा सा टुकड़ा ले लेंगे। देखिए ये मैंने एक टुकड़ा किया हुआ, ये देखिए ये टुकड़ा। और इसको जो है ना, हम ये बेरिंग के और इसके पीस के दरमियान जो है ना, इसको हम फंसा देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये तकरीबन फंस गया है। इसको मैं टेस्टर की मदद से जो है ना, ये देखें, ये अगर आपको नज़र आ रहा है, ये टेस्टर की मदद से इसको मैं अंदर कर दूंगा। इसको ये अंदर चला गया। ये थोड़ा सा टुकड़ा इसका नज़र भी आ रहा है, इसको भी मैं इसको बिल्कुल इसको अंदर कर दूंगा। ये बिल्कुल इसके अंदर चला गया है। थोड़ा सा टुकड़ा जो बाहर है इसको भी अंदर करके अब देखें, ये चाल जो है ना, ये बिल्कुल ख़त्म हो गई। इसका दोस्तों सिर्फ एक छोटा सा टुकड़ा रखना है, वरना इसमें हल्की सी जो लचक आनी चाहिए गाड़ी जब स्टार्ट होती है, तो वेट राड और इसमें एक हल्की सी मामूली सी एक टॉलरेंस। तो ये एक छोटा सा टुकड़ा रखना है सिर्फ, ये अपना हेल्पर रिंग का एक छोटा सा टुकड़ा रखना है। अब ये चाल बंद हो गई। अब ये सारी आवाज़ें जो है ना बंद हो जाएंगी इंशाल्लाह, और जो बड़े काम से हम बच जाएंगे। और ये मैंने बताया कि ये इस साइड पे भी बेरिंग होता है, उस तरफ भी एक बेरिंग होता है वेट का। अगर आपने ये हिस्सा खुलवाया है अगर क्लच प्लेटों की वजह से, तो इसको चेक करवा लें मैकेनिक से। उसको बोलेंगे भाई यहाँ पे एक आप हेल्पर रिंग का टुकड़ा रख दो, अगर इसमें ज़्यादा पिले है तो वो टुकड़ा यहाँ आ जाए आराम से। अगर ज़्यादा पिले नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर पिले है, जैसे इसमें पिले थी, आवाज़ें कर रहा था घट घट, तो क्लच दबाने पे ये आवाज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। और अगर इसी तरह वो हिस्सा अगर आपने खुलवाया है, टाइमिंग चेन वगैरह डलवा रहे हैं, तो भी इसको शाफ्ट को इस तरह चेक करें। अगर इसमें पिले है तो उस तरह एक टुकड़ा इसी तरह बेरिंग और पीस के दरमियान रखवा दें, ये निकलेगा भी नहीं। इसको टेस्टर से अंदर दबा देंगे, फिर हिलाएंगे, ये बिल्कुल गाड़ी का साउंड बिल्कुल पुरसुकून हो जाएगा, आवाज़ें सारी बंद हो जाएंगी इंशाअल्लाह। और दोस्तों इसी तरह आपको मेरी वीडियो मिलती रहेंगी आगे भी। और ज़रूरी नहीं है कि ये टेक्निकल, मतलब मोटरसाइकिल के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जो भी मेरा एक्सपीरियंस है मैं आपसे शेयर करूँगा। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।